हाय गाइस, तो हम अभी गए हैं मालदेवता में PPCL फॉल देखने। अभी गए नहीं है मालिक, अभी जा रहे हैं मतलब गए मतलब घर से तो आ गए। हम जा रहे हैं कोपचे से बाहर। थोड़ा सा भी पाँव फिसल गया ना, स्वाह हो जाएगा ना यहीं। हाँ तो मस्त आ रहा ना, सारी चढ़ाई हम चढ़ के आ गए। वहाँ पे देखो, अब तक वो आएगा। कैसी लगी है लोकेशन? मस्त लल्लन टॉप। महाशय का देखो, हमेशा एकदम ना जल्दी भागते हैं और मुझे पीछे छोड़ देते हैं। ऐसे नहीं कि जो साथ में आ रहा था उसको रुकूंगा, खुद भागने की लगी है भाई। देखा, खुद ऐसे भागे जा रहे हो ना, मेरे को पीछे छोड़ दे रहे एकदम। मेरे साथ नाइंसाफी हो रही है, भयंकर खुद भागे जा रहे हैं और मेरे को पीछे छोड़ दे रहे हैं और मैं सबसे पीछे रहती हूँ। और हमने ना बहुत चढ़ाई चढ़ ली है और हम अभी यहाँ पे लेंगे फोटो, फिर उसके बाद हम ऊपर जाएंगे। तो इस लोकेशन में हमारा शूट हो गया है, पर हमारी मॉडल साहिबा को चैन नहीं है, उन्हें जाना है इस पत्थर पे। तो भाई इससे ज़्यादा डरना मेरे को लग रहा है, पर इसको चैन नहीं है बिल्कुल भी। आराम से आ। गिरेगी ना वहाँ से, मुँह तो निकलेगा। तो दिखाता हूँ आपको इसके इस शूट का रिजल्ट थोड़ी देर के बाद। If the sin is so bad, tell me why's it gotta taste so sweet? No, I've never been a saint, but a part got me on my knees. मैंने 2 बार चल लिया। ये गाइस, मैं अब नीचे आ गई यहाँ से। गाइस, हमने इस पत्थर में बहुत सारी फोटो खींच ली और अब हम जाएंगे ऊपर और वहाँ भी खींचेंगे। इतना दूर चलने के बाद और इतनी चढ़ाई चढ़ने के बाद अब जाके पहुंचे हम। मतलब पहुंचने वाले हैं वहीं पे। तो ओह माय गॉड, इतना मस्त लग रहा था। हम पहुंचने वाले हैं। स्कूल की छुट्टी हो गई है। स्कूल की छुट्टी। गाइस सब जा रहे हैं वापस, हम जा रहे हैं वहाँ पे। हम ऐसे ही करते हैं। हाँ, वो देखिए उल्टे हमें पॉटी करी है यहाँ पता। तो हम अभी पहुँच गए पुल में, बस थोड़ा सा और चलना है और उसके बाद हमारी मंजिल हमारे ये खाने वाले थे। तो हम पहुँच गए हैं इतनी चढ़ाई चढ़ने के बाद और ये रहा नजारा। हम इसी के लिए इतने दूर आए थे। मस्त ललन टॉप। तो देखो 2 शराबी शराब और चखना खा गए। If the devil is a woman, the devil is a woman. Wears no halo, but choker chains. Says one kiss is your broken faith. Who don't fit, who don't obey. था हमारा PPCL फॉल और अभी कहानी खत्म नहीं हुई है। अब अभी हम आगे तक ले जाएंगे आपको। अभी बहुत चढ़ाई है ना। मेरे पाँव में कांटा चुभ गया। अभी हमको थोड़ा और चलना है, फिर वहां से दिखेगा एकदम मस्त।
ये महाशय खुद जाने पर लगे हैं। ऐसे नहीं कि भयंकर जो पीछे आ रहा है उसको भी देख लूं थोड़ा सा, है ना। चलो यहाँ देखो हम इतने नीचे से आए यहाँ ऊपर। ये है हमारा प्यारा वाटरफॉल। यहाँ से ये शुरू हो रही है और नीचे तक जा रही है, जहाँ हम अभी मस्ती कर रहे हैं। मैं इसमें जाऊँ? हाँ मैं इसमें जाऊँ। तो हम अब जा रहे हैं, आज का सम्मेलन खत्म, अब हम जा रहे हैं वापस। बहुत घूम लिए। हम पी रहे हैं अब यहाँ पे चाय, क्योंकि अब हमें बहुत ठंडा लग चुका है। और यहाँ पे आंटी जी ने हमारे लिए आग जलाई प्यारी सी, और हम अभी आग सेक रहे हैं।